हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून। आज अपन आए हैं जायंट कंपनी की रोड बाइक की सर्विसिंग करने। चेन में थोड़ी जंग लग रही है, इसको अच्छे से क्लीन करेंगे अपन। इसकी बेहतरीन तरीके से अपन सर्विसिंग करेंगे। आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। हेलो गाइस, हमारे संजय सर की साइकिल की सर्विसिंग हो गई है। देख सकते हैं आप, अपन ने पूरा बेहतरीन पेट्रोल से क्लीन करके और नई जैसी चमका दी अपन ने। किसी को भी अगर साइकिल सर्विस से रिलेटेड कुछ पूछना हो तो आप मैसेज कर सकते हैं मेरे को। और वीडियो को पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलना।